रात हो जाती है और न जाने कुत्ते कहाँ कहाँ से कैसे कैसे आवाजें निकालते हैं। याद आ गई ना भूतों की? हाँ, आज हम भूतों की स्टोरी सुनने वाले हैं। ऑस्कर वाइल्डी, ये देखिए ये है, और इनकी हम द कैंटरवेली गोस्ट नाम की जो स्टोरी है वो आज देखने वाले हैं। तो देखिए। The Canterville Ghost. That night, they all went to bed at 11 o'clock, and by 11:30, all the lights were out. Sometime later, Mr. Otis was awakened by a curious noise in the corridor outside his room. It sounded like the rattle of metal and seemed to be coming nearer every moment. He got up at once, struck a match, and looked at the time. It was exactly 1 o'clock. The strange noise still continued, and with it he heard the sound of footsteps. He put on his shoes, took a small bottle out of his case, and opened the door. Right in front of him he saw, in the pale moonlight, a terrible old man. His eyes were as red as burning fire. Long grey hair fell over his shoulders. His clothes were old-fashioned, dirty and ragged. Heavy chains hung from his wrists and ankles. "My dear sir," said Mr. Otis, "I really must insist on you putting some oil on those chains. I have brought you a small bottle of Tammany Rising Sun Oil. I shall leave it here for you by the bedroom candles, and will be happy to bring you some more if you need it." He laid the bottle down on a table and, closing his door, went back to bed. For a moment, the Canterville ghost stood quite still. Then he threw the bottle upon the polished floor and ran down the corridor, making low groaning noises and glowing green in the darkness. Just as he reached the top of the great oak staircase, a door opened. Two little children dressed in white appeared, and a pillow flew past his head. There was no time to be lost, so he disappeared through the wall, and the house became quite quiet. On reaching a small secret room, he leaned against a moonbeam to get his breath back. Never, in all his 300 years of haunting, had anyone been so rude to him. He thought of the Duchess whom he had frightened badly, as she stood before her mirror in her lace and diamonds. He thought of the 4 housemaids who had screamed when he had smiled at them through the curtains of one of the spare bedrooms. Then there was the man whose candle he had blown out as he was on his way from the library, and who had been ill ever since. And now, after all this, some awful Americans had come and had offered him the Rising Sun Oil, and had thrown pillows at his head. It was too awful. Besides, no ghost in history had ever been treated in this manner. तो चलिए अब इसी स्टोरी को हम हिंदी में सुन लेते हैं। मैंने पहले ही आपको बोला है और फिर से बता रही हूँ, सब्सक्राइब कीजिए, नहीं तो रात को ये भूत आएगा आपके सपनों में। देखिए, द कैंटरविले गोस्ट, कैंटरविले का ये गोस्ट है, और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि रात के 11 बज चुके हैं, और आज उस दिन सभी के सभी 11 बजे उनकी घर की लाइट बंद हो चुकी है, यानी वो सोने के लिए चले गए हैं। साधारण 11:30 के बाद सब सो गए हैं, और मिस्टर ओटी जो है ये भी अपने ही कमरे में है, लेकिन इतना ज़्यादा से मतलब बहुत गहरी नींद में नहीं है, थोड़ी नींद है उनकी। वो अपने नींद में जब थे, वो अपने बेड पे जब सोए थे, तो उनको एक अजीब ही आवाज़ आ रही थी जो उनके पोर्च से, कंपार्टमेंट से आ रही थी। वो सुन रहे थे वो आवाज़ जैसे कि कोई धातु की चीज़ें जो होती है, लोहे की चीज़ें, वो एक दूसरे के ऊपर गिरने से आती है ऐसे। उन्हें तुरंत माचिस जला के अपने कैंडल्स जलाए, और फिर कैंडल से उन्होंने देखा, अरे रात का 1 बज चुका है, अरे ये अजीब सी आवाज़ तो कंटिन्यू आ ही रही है, क्या हो सकता है। वो सुन रहे थे, और अब उसके साथ तो उस आवाज़ के साथ
पैरों की चलने की भी आवाज़ आ रही थी। उन्होंने अपने शूज़ पहने और अपने कबर्ड में से एक छोटी सी बॉटल जो ऑयल की थी वो निकाली, डोर खोला। डोर खोलते ही उन्होंने देखा कि उनके सामने एक बूढ़ा सा आदमी आके खड़ा हो गया, जिसकी आँखें एकदम लाल लाल थी और उस आदमी के जो बाल थे वो उसके कंधे पे आके इतने बड़े बाल थे। ये बाल भी अजीब ही थे। वो आदमी बहुत बूढ़ा सा था, अजीब ही ओल्ड फैशन के पुराने से कपड़े, चेहरा भी गंदा, बहुत सालों से वो नहाया नहीं था ऐसे लग रहा था। उसके शूज़, उसके हाथों में जो लोहे की सलादी थी वो टूटी हुई थी, उसके पैरों में भी वैसे ही सलाखें बांधी गई थी जो वो तोड़ के शायद से आया होगा, ऐसे उन्होंने सोचा। और फिर उन्होंने बोला कि सर, शायद से आपके पैरों में, हाथों में जो सलाखें है वो गंज गई है, इसे ऑयलिंग करने की ज़रूरत है। तो मैं आपको क्या करता हूँ, मैं यहाँ पे आपके लिए कैंडल्स रख देता हूँ, जली हुई कैंडल्स, और आपके लिए ये राइजिंग सन ऑयल भी दे देता हूँ। ये आप इस लोहे के जंजीरों को लगा लीजिए या इतना आवाज़ नहीं आएगी। और ऐसे बोल के उन्होंने उस टेबल पे क्या कर दिया, वो राइजिंग सन ऑयल जो था वो और कैंडल्स जलाई हुई रख दी और वो गुड नाइट बोल के चले गए अपने बेड पे, जाके वो सो गए। बेचारा भूत बाहर ही खड़ा था और वो यही सोच रहा था, हैं, इन्होंने मुझे दिया क्या है, इन्होंने मुझे एक ऑयल की बोतल दी है, डर तो लगता नहीं है शायद इन्हें। उसने गुस्से में आके वो ऑयल की बोतल को फोड़ दिया। हम गुस्से में आते हैं तो हम लाल हो जाते हैं, भूत गुस्से में आते हैं तो हरे हो जाते हैं। ये हरा हो गया था और हरा होने के बाद ये अब बच्चों के कमरे की तरफ चल दिया। जैसे ही वो जल रहा था तो तभी ही दो बच्चों के बेडरूम से दरवाज़ा खुला और उन्होंने देखा कि दो बच्चे अपने रूम के बाहर आकर उसे देख रहे थे। दोनों शैतान बच्चों ने भूत को देखा, लेकिन उसने क्या किया, दोनों बच्चों ने अपनी पीलो निकाली और पीलो सर के ऊपर फेंकी। भगवान की कृपा से वो उसे लगी नहीं, लेकिन इतना बड़ा अपमान, वो बेचारा वहीं पे गुप्त हो गया। वो गोस्ट, वो भूत, शैतान अब सबसे सीक्रेट रूम जो थी वो वहाँ पे आ गया और मन ही मन में सोचने लगा। वो बेचारा जो जोर से सांसें भर रहा था, आहें भर रहा था और सोच रहा था, इतने साल हो गए मैं यहीं पे हूँ, मुझे याद है, लोग मुझे देख के डर जाते हैं, ये पहली बार है, 300 साल पहले से मैं यहाँ पे घूम रहा हूँ, मुझे याद है कि जो यहाँ की पहली औरत जो रानी थी, जो आईने में एक बार अपना चेहरा, ब्यूटीफुल चेहरा अपना सवार रही थी और उसके चेहरे की जगह पे जब उसने मेरा चेहरा देखा तो वो डर गई। उसके जो नौकर थे, वो नौकर भी एक दिन ऐसे बैठे थे और मैंने पर्दे से निकल के उनको स्माइल दे दिया तो वो भी बहुत डर चुके थे। इतना ही नहीं, मुझे याद है एक आदमी कैंडल हाथ में लेके लाइब्रेरी की तरफ जा रहा था और मैंने उस कैंडल को क्या किया, उस कैंडल के लाइट को बोझ दिया, तो क्या हुआ, वो इतना डर गया कि वो बीमार पड़ गया उस टाइम से। इतने लोग मुझे देख के डरते हैं, लेकिन ये ऐसे पहली बार हुआ है कि ये अजीब सी फैमिली, अमेरिकन लोग जो है ये अजीब लोग हैं, उन्होंने डरना तो नहीं, लेकिन डरे तो नहीं, लेकिन मुझे सन ऑयल दे दिया, तेल दे दिया, और वो छोटे से शैतान बच्चों ने मेरे सर के ऊपर मुझे पिलो फेंक के मारी। हे भगवान, भूतों की पहली बार इतनी बुरी कंडीशन आ चुकी है, सच्ची में भाई कलयुग आ गया है, इंसान तो इंसान, यहाँ कलयुग में शैतानों का भी जीना मुश्किल हो गया है। अगर आपको ये मेरी स्टोरी पसंद आई है
तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, मेरे चैनल को ऐसे ही देखते रहिए, वीडियो को एंजॉय कीजिए, पसंद आए तो बताते रहिए, लोगों को शेयर करते रहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।